दोस्तों नमस्कार। कई सारे दोस्तों ने हमको कमेंट किया था कि अजय भाई ये जो दीवार बनाए इसी फार्म में या उसको पर्दे पे रखें, अगर हम दीवार बनाएंगे क्या तभी रिजल्ट आएगा। और कुछ लोगों का कहना है कि हम सीलिंग कैसे करेंगे, तो उसके ऊपर ये वीडियो है दोस्तों। अगर दोस्तों आप लोगों को ब्रायलर फार्मिंग में जो ईसी शेड होता है, चाहे सेमी हो या फुल्ली, ये बिना दीवार के भी दोनों हो सकता है, सेमी और फुल्ली दोनों। क्योंकि दीवार बनाने में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगता है दोस्तों, साथ ही साथ में सीलिंग का आप पर्दे से